बे कहाँ रह गया था बे? तुमने बाबा को बुलाने गया था, बाबा अभी तक नहीं आए। बाबा बोले कि तुम चलो, हम आए थे। देखा बाबा, कभी इसके ऊपर कभी उसके ऊपर गिर जाता है, खास के। बस बाबा इसका खांसी ठीक कर दीजिए बाबा। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और अभी तो रुको। अरे खतरनाक लोग हैं। अब किसी तरह ये तबीज इसको पहना दूं, बस इसका खांसी दूर हो जाएगा। उतर उतर उतर। देखा बाबा, ये ऐसे ही खास के इधर उधर गायब हो जाता है। इसका जल्दी इलाज करो बाबा। रुक जा। बाबा, ये हमारे ऊपर आ गया। रुक तेरी